क्या आपने कभी सोचा है कायरोप्रैक्टिक में ये पॉपिंग साउंड क्यों आता है? हाय, मेरा नाम है डॉक्टर अमित राजगुरु और मैं एक यंगेस्ट कायरोप्रैक्टर का वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हूँ। चलिए आज मैं आपको बताता हूँ कायरोप्रैक्टिक में ये पॉपिंग साउंड क्यों आता है। जब कोई कायरोप्रैक्टर आपके जॉइंट में प्रेशर देता है, उससे जॉइंट में एक बबल बनता है और वो बबल पॉप होता है, उससे ये साउंड आता है। पॉपिंग साउंड आने का ये मतलब नहीं है कि आपके जॉइंट में खराबी हो। पॉपिंग साउंड आने का मतलब है आपका जॉइंट प्रॉपर रीअलाइन हो गया है और अच्छे से वर्क करते हैं। और ऐसे ही और कायरोप्रैक्टिक टिप्स के लिए मुझे फॉलो करना मत भूलना।